दोस्तों, ये हमारा ऑडियो की तरफ से आया हुआ एम्पलीफायर है जो कि 1600 वाट का एम्पलीफायर है। आप इसकी फिनिशिंग को देख सकते हैं, कितना साफ सुथरा बढ़िया एम्पलीफायर है। इस एम्पलीफायर में दोस्तों 20 मॉसफेट लगे हुए हैं, जो कि मैं अगली वीडियो में आपको खोल के दिखाऊंगा। इसे आप इसकी देखो, चेचिस को देख सकते हैं, कितनी बढ़िया मजबूत चेचिस है इसकी। इसमें एक फ़ैन लगा हुआ है, हैवी फ़ैन, मजबूत फ़ैन है इसमें लगा हुआ। ये इसका इनपुट है, ये आउटपुट है इसकी। और नीचे हम यहाँ पर स्पीकर की वायर लगा सकते हैं अपनी। और यहाँ पर हम वो ड्राइवर यूनिट लगा सकते हैं नीचे। और ये हमारे बॉक्स जो दोस्तों, इनमें आहूजा के स्पीकर पड़े हुए हैं, L15 MB500 मॉडल नंबर है इन आहूजा के स्पीकर का। 500 वाट के 2 स्पीकर पड़े हुए हैं, दो स्पीकर एक एक कॉलम में आहूजा के। और एक 80 वाट का इसमें ट्विटर लगा हुआ है, जो कि हमारा 5 कोर का ट्विटर है। आप इन बॉक्सों की क्वालिटी को देख सकते हैं दोस्तों, कितने बढ़िया, कितने सुंदर बॉक्स हैं। ये बॉक्स हमारी जो बॉडी है हमारी, वो JBL मॉडल में बॉडी है। आप देख सकते हैं, कंबल वाली बॉडी है ये। और ये हमारा मिक्सर है, ऑडियो का मिक्सर है। ये बहुत ही बढ़िया मिक्सर होता है, ये हमारी देसी कंपनी है ऑडियो। इसके प्रोडक्ट बहुत ही हैवी होते हैं ऑडियो के। दोस्तों ये देखो, हमने इन स्पीकरों में स्पीकॉन लगाए रखी हैं। आप देख सकते हैं, दोनों में एक एक स्पीकॉन लगी हैं, दोनों कॉलम में। ये दोस्तों हमारा 5 किलो वाट का स्टार प्लेयर है। ये बहुत हैवी स्टार प्लेयर है।